الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار برادران ملت معزز سامعین اور ملت اسلامیہ کے نوجوانوں ہم سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کر کے یوں ہی نہیں چھوڑ دیا بلکہ زندگی گزارنے کے لیے اسے جن جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ تمام چیزیں اس نے فراہم کی۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس دنیا میں انسانوں پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں، اور ہم یہ بھی سنتے ہیں اور جانتے اور سمجھتے ہیں کہ اس قدر اللہ کی نعمتیں ہیں کہ ان نعمتوں کو ہم نہ گن سکتے ہیں نہ شمار کر سکتے ہیں۔ یہ جملہ ایسے ہی کہنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ واقعی خود اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام مجید میں ارشاد فرمایا کہ دیکھو، ہم نے تمہیں پیدا کرنے کے بعد تمہاری سہولت کے لیے، تمہارے آرام کے لیے، تمہیں اطمینان اور سکون پہنچانے کے لیے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے۔ ظاہری نعمتیں بھی، باطنی نعمتیں بھی، روحانی نعمتیں بھی، جسمانی نعمتیں بھی، چھوٹی نعمتیں بھی، بڑی نعمتیں بھی، اس قدر کہ تم کسی ایک نعمت کو گننا بھی چاہو نہیں گن سکتے۔ میں نے خطبے کی ابتدا میں جو آیت پڑھی ہے وہ یہی کہ اللہ کی نعمتوں کو انسان اگر گننا چاہو نہیں گن سکتا، شمار کرنا چاہے نہیں کر سکتا، حق ادا کرنا چاہے ادا کر ہی نہیں سکتا۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ انسان اگر اللہ کی نعمتوں کو گننے بیٹھے پہلے تو وہ گن ہی نہیں سکتا، شمار کرنا چاہے کر ہی نہیں سکتا، اور اگر کسی ایک نعمت پر وہ حق ادا کرنے بیٹھے، شکر ادا کرنے بیٹھے، وعدہ نہیں کر سکتا۔ مثال کے طور پر انہوں نے فرمایا، سانس کی نعمت ہے، یہ جو ہم سانس اندر کھینچ رہے ہیں باہر چھوڑ رہے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ زندگی ہے، سانس چل رہی ہے تو زندگی ہے، سانس اگر نہ چلے پھر انسان مردہ لاش ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جس دن سانس رکی لوگ پوچھنے لگتے ہیں کب اسے دفنایا جائے، اب اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ 10 منٹ نہیں گزرتے، 5 منٹ نہیں گزرتے، اب اسے ٹھکانے لگانے کی بات ہوتی ہے، چاہے وہ باپ ہو، چاہے بیٹا ہو، چاہے شوہر ہو، چاہے کوئی بھی ہو، یہ جو سانس چل رہی ہے یہی زندگی ہے۔ شیخ سعدی نے فرمایا، اگر انسان اس سانس کی نعمت پر غور کرے اور شکر ادا کرتا رہے، ادا نہیں کر سکتا، دوسرا کوئی کام ہی نہیں ہوگا اس کا۔
क्यों? एक सांस पर दो शुक्र वाजिब हुए। कैसे दो शुक्र? सांस का अंदर जाना एक नियमत है, सांस का बाहर आना एक नियमत है। सांस अंदर गई, बाहर ना आए मौत हुई, बाहर आ गई अंदर ना जाए मौत हुई। कहा कि सांस आ रही है जिंदगी लेकर और सांस जा रही है जिंदगी लेकर। सांस का आना जाना अगर वो दो शुक्र हर सांस पर अदा करता रहा है तो फिर उसके आंख कहां गए, जिस्म कहां गया, हवा पानी कहां गई, उजाले और अंधेरे कहां गए, रहमत के खजाने कहां गए, बारान रहमत कहां गई, बारिश कहां गई, गर्मी कहां गई, खजान कहां गया, बहार कहां गया। कितने मौसम हैं, कितनी तब्दीलियां हैं, कितनी नियमतें हैं। अल्लाह की नियमतें बेशुमार हैं, हमें तो सिर्फ गौर करने की जरूरत है, अल्लाह का शुक्र अदा करने की जरूरत है। आप कुराने करीम में तो अल्लाह ताला ने अपनी नियमतों का बड़ा जिक्र फरमाया है। 14वां पारा पढ़कर देखिए, अल्लाह ताला ने उसमें एक सूरत सूरह नहल नाजिल फरमाई। मुफस्सिरीन उसे सूरतुन नियम भी कहते हैं, यानी नियमतों वाली सूरत। क्या क्या नियमतें अल्लाह ने इंसान को दी हैं। हवा नियमत है, पानी नियमत है, उजाले नियमत है, अंधेरे नियमत है, मौसम सरमा, मौसम गर्मा, बहार का मौसम, हर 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 मौसम हमारे लिए नियमत है। बड़ी नियमतें, छोटी नियमतें, हर हर नियमत के बारे में अल्लाह ने पूछा। मैंने जो आयत आपके सामने पढ़ी है वो 13वें पारे की है, 13वें पारे और फिर 14वें पारे में भी यही आयत है, दरमियान की आयतें आप पढ़कर देखिए। अल्लाह ने दीनी, दुनियावी, जिस्मानी, रूहानी, जाहिरी, बातिनी हर किस्म की नियमतों का जिक्र फरमाया। ईमान की दौलत के बारे में भी फरमाया, दुनिया की दौलत के बारे में भी फरमाया, दीन की दौलत के बारे में भी फरमाया, अल्लाहु अकबर, हर किस्म की नियमतों के बारे में फरमाया। और फिर अल्लाह ताला ने इसका हक अदा करने के लिए कहा, नियमतें कैसी? कहा ये समंदर हमने तुम्हारे लिए पैदा किया, ये पहाड़ हमने तुम्हारे लिए पैदा किया, ये हवा तुम्हारे लिए है। वसखर लकुमुल लैला वन नहारा वश्शम्स वल कमरा वन नुजूम, चांद सितारे सूरज ये सब तुम्हारे लिए। बड़ी बड़ी नियमतों का जिक्र, और रोजमर्रा में हम जो इस्तेमाल करते हैं उन नियमतों का भी अल्लाह ने जिक्र फरमाया। जानवर तुम्हारे लिए नियमत है, सूरह नहल में अल्लाह ने फरमाया यही जानवर है जिससे सवारियां तुम करते हो, यही जानवर है जिसे जेब व जीनत के लिए तुम इस्तेमाल करते हो, यही जानवर है जिसका गोश्त तुम खाते हो, यही जानवर है जिसके चमड़े तुम इस्तेमाल करते हो, उन्हीं जानवरों के चमड़ों से तुम सर्दी और गर्मी का लिबास तैयार करते हो। कितनी चीजें हैं जेब व जीनत के लिए, कितनी चीजें हैं जो तुम्हारी जरूरतों को पूरा करने वाली। वल अनआम والخيل والبغال والحمير لتركبوها وسيلة ويخلق ما لا تعلمون, कितनी नियमतें हैं, कितनी चीजें हैं जो तुम्हारे लिए अल्लाह ने पैदा किया। ये समंदर है, इससे कितना फायदा उठा रहे हो, जरूरत पड़े इसी समंदर पर तुम अपनी सवारियों को लेकर एक जगह से दूसरी जगह जाते हो। इसमें तुम्हारा सफर दोनों किस्म का होता है, तिजारती सफर भी होता है, अपने मकाम से दूसरे मकाम तक पहुंचने के लिए भी उसी समंदर से मछलियां तरोताजा इस्तेमाल करते हैं। वो तस्तखरिजूना मिन्हु हिल्यतन तलबसूनहा, और फिर उसी समंदर की जरा सी गहराई में पहुंचकर तुम बेहतरीन नियमतों का इस्तेमाल करते हो। जरा और अंदर आप गए तो फिर तुम्हारे लिए उसी में हीरे जवाहिरात लाल और गौहर हैं। वो तस्तखरिजूना मिन्हु हिल्यतन तलबसूनहा, वो एक समंदर जिसमें क्या क्या नहीं है, नियमतों के कितने खजाने नहीं हैं। समंदर पर रिसर्च करने वालों से आप पूछें समंदर के अंदर कितनी नियमतें हैं, इसी जमीन के ऊपर कितनी नियमतें हैं, इसी फजा में कितनी नियमतें हैं। अल्लाह ने जानवरों की मिसाल दी, हवाओं की मिसाल दी, हर चीज की मिसाल दी।
फरमाया जितनी नियमतें हैं इनमें से कोई भी नियमत अगर तुम्हारी जिंदगी में मफकूद हो गई, हवा रुक जाए, हवा अगर रुक जाए क्या होगा, पानी की किल्लत अगर हो गई क्या होगा, ये दिन का उजाला ऐसे ही हो गया क्या होगा, ये गर्मी ऐसे ही बाकी रह गई क्या होगा, अंधेरा ना आए क्या होगा, ये उजाले तुम्हारे लिए, ये अंधेरे तुम्हारे लिए, ये मौसम तुम्हारे लिए, तुम्ही सर्दी के मौसम की ख्वाहिश होती है, तुम्हारे बदन को सर्दी के मौसम की जरूरत है, तुम्हारे बदन को गर्मी के मौसम की जरूरत है, तुम्हारे बदन को चांद की ठंडक की जरूरत है, तुम्हारे बदन को सूरज की गर्मी और तपिश की जरूरत है, तुम्हारे जिस्म को हवा की जरूरत है, तुम्हारे जिस्म को मौसम बहार और खजान की जरूरत है, तुम्हें हर चीज की जरूरत है और तुम्हारे लिए हमने हर चीज पैदा की है, ये तुम्हारे ही लिए है। अल्लाह ने जहां भी नियमतों का जिक्र फरमाया वहां इंसानों को मुखातब करके ये कहा ये तुम्हारे लिए है। बहुत सारी मखलूकात ऐसी है जो सिर्फ तुम्हारी खिदमत पर मामूर है, मामूली बकरियां जो हमारे सामने से गुजरती हैं वो हमारे लिए हैं। अल्लाह ने फरमाया वो तुम्हारे लिए पैदा किए। जानते हो कभी तुमने गौर किया अल्लाह की ये कितनी बड़ी नियमत है। कभी अल्लाह ने हमसे पूछा, सूरह नहल पढ़कर देखिए, अल्लाह ने हमसे पूछा कभी तुमने हाथ में दूध का गिलास लेकर ये सोचा ये दूध हम तक कैसे पहुंचता है, हमने सोचा। कुरान कहता है وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, ये जानवर और चौपाए तुम्हारे लिए सोचने का मकाम रखती है, काबिले गौर है ये, उस एक नियमत पर गौर करो, अल्लाह की निशानियां तुम्हारे सामने हाजिर हो जाए। कहा अल्लाह ने ये जो, अगर हम किसी को सफेदी की मिसाल देना चाहते हैं, किसी सफेद चीज की मिसाल देना चाहते हैं तो हम कहते हैं दूध जैसा सफेद, दूध जैसा सफेद। किसी को उसकी पाकी सफाई पर बताना चाहते हैं ये दूध का धुला हुआ, कितना पाक कितना सफेद। अल्लाह ने पूछा ये जो दूध तुम्हारे पास बगैर किसी और रंग के सिर्फ सफेद तुम्हारे पास पहुंचता है, जानते हो कैसे आता है। وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ, कहा ये जो दूध की नाली है वो जानवर के अंदर एक तरफ उस नाली के बाजू में गोबर की नाली बहती है और एक तरफ खून की नाली बहती है, ये खून और गोबर के दरमियान से निकलकर ये दूध हम तक पहुंचता है। क्या कभी तुम्हें उस दूध में गोबर का साहिबा नजर आया, क्या कभी तुम्हें उस दूध में खून का साहिबा नजर आया, ना उसमें खून मिला हुआ है ना उसमें गोबर मिला हुआ है, पूरी सफाई के साथ हम तक वो दूध पहुंच रहा है। मिंबईनी फरसिन वदमिन लबनन खालिसन साइगन निशारिबिन, इतना खालिस इतना मीठा इतना मजेदार इतना जायकादार, अल्लाह ने फरमाया पीने वाले के लिए बड़ा लज्जत देता है, बड़ी लज्जत देता है। साइगन निशारिबिन, इससे बड़ी नियमत हमारे लिए और क्या होगी। छोटी बड़ी हर नियमत के बारे में अल्लाह ने पूछा, मामूली शहद की मक्खी तुमने सोचा, मामूली शहद की मक्खी तुमने सोचा, ये शहद जो हम तक पहुंचता है इस शहद के बनाने इस शहद के तैयार होकर तुम्हारे तक आने पर अल्लाह ने शहद की मक्खी को क्या हिदायत दी, क्या हिदायत दी। अल्लाह ने फरमाया शहद की मक्खी ये जो शहद जिसे तैयार करने का हमने तुम्हें हुक्म दिया है ये दरअसल दवा है, ये दरअसल इसमें अल्लाह ने शिफा रखी है। इंसान अगर किसी मर्ज में मुब्तला है उसके लिए वो शिफा है। इसमें मक्खी को अल्लाह ने हुक्म दिया पूरी हिफाजत के साथ,
पूरी अमानतदारी के साथ, पूरी जिम्मेदारी के साथ खालिस शहद इंसानों तक पहुंचाना, ये अल्लाह ने हिदायत दी है शहद की मक्खी को। पढ़िए सूरह नहल, अल्लाह ने फरमाया वा औहा रब्बुका इलन नखली अनितखिजी मिनल जिबाली बुयूतन व मिनश्शजरी व मिम्मा यारिसून। कहा अल्लाह ने इस शहद की मक्खी को कि शहद की मक्खी के लिए जब वो शहद तैयार करे, कहा जहां जगह मिल जाए वहां तैयार ना करना, शहद जहां जगह मिल जाए वहां तैयार ना करना, बल्कि शहद जमा करने से पहले फजा देखो, आलूदा फजा ना हो, गर्दो गुबार धूल धब्बे ना हो, बल्कि उसके लिए ऐसी जगह मुंतखब करो जहां फजा अच्छी हो, मौसम आलूदा ना हो, और वो भी ऊंची जगह पर हो। ये अल्लाह की हिदायत है। शहद की मक्खी कहां घर बनाती है? ऊंचे मकाम पर, जिस तक पहुंचना कभी कभी इंसानों के लिए दुश्वार भी हो जाता है। वाउहा रब्बुका इलन नहल अनितखिजी मिनल जिबाल बुयूतन, पहाड़ों में बनाओ, व मिनश्शजर दरख्तों की ऊंचाई पर बनाओ, व मिम्मा यारिशून और ऊंचे मकाम पर बनाओ, जहां दुनिया की आलूदगियां फजा की गैर आलूदगी वहां ना पहुंचे, व मिम्मा यारिशून सुम्मा कुली, फिर जाकर एक एक कली पर एक एक फूल पर अपने रस को निकालो, सुम्मा कुली मिन कुल्लि समारात फसलु की सुबुला रब्बी की जुलूला। शहद की मक्खी अपने घर से निकलती है, इधर की पत्ती उधर का फूल उधर की कली हर जगह से वो रस को चूसती है, और जाने आने में इधर उधर रास्ते भटकने के इम्कानात हैं। अल्लाह ने फरमाया जो शहद की मक्खी जहां घर बनाएगी वापस उसी घर में आएगी। ये नहीं कि शहद की मक्खी एक जगह निकली कहीं और जगह छत्ता नजर आ गया वहां पहुंच गई, नहीं, निकलती जिस जगह से है पहुंचती उसी जगह पर है। अल्लाह ने फरमाया सुम्मा कुली मिन कुल्लि समरात फसलुकी सुबुला रब्बिकी ज़ुलुला यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अल्वानुहु फीही शिफाउन लिन्नास। कहा उसके बाद ऊंचे मकाम पर घर बनाने के बाद, सजा के अच्छे इंतखाब के बाद, बेहतरीन पूरी मेहनत के बाद, कली कली फूल फूल पत्ता पत्ता पहुंचकर रस को निकालने के बाद, जब उस मकाम पर पहुंचकर वो शहद जमा करती है तो तुम्हारे सामने रंग बिरंग के शहद निकलते हैं। समरात यखरुजु मिन बुतूनिहा शराब मुख्तलिफ अलवान फीही शिफाउन लिन्नास। अल्लाह ने उसमें शिफा रखी। एक शहद जो हम तक पहुंचता है, अल्लाह की शहद की मक्खी को हिदायत के बाद हम तक किस कदर हिफाजत के साथ पहुंचता है। इस शहद के पहुंचने, इस दूध के पहुंचने, इस अनाज के पहुंचने, इन दानों के पहुंचने, इन फलों और सब्जियों के पहुंचने, इन चावलों और गेहूं और गंदम के पहुंचने, और ये पानी के पहुंचने, और इन तमाम गिजाओं और दूसरी चीजों के पहुंचने में किस कदर मेहनत किस किस की है अल्लाह ताला ने बयान फरमाया। क्या ये सब चीजें हमारे लिए काबिले गौर नहीं है? अल्लाह की नियमतों को याद करना, अल्लाह की नियमतों पर गौर करना, अल्लाह की एक एक नियमत पर थोड़ी देर के लिए तदब्बुर करना हर इंसान का फर्ज और जरूरी, खुसूसन मुसलमान जब अल्लाह को मानते हैं, तस्लीम करते हैं, अकीदा रखते हैं अल्लाह एक है, पालनहार वही है, पालने वाला वही है, रिस्क देने वाला वही है, तो जिस अंदाज से और जिस अहमियत से उसने हमें रिस्क दिया है, हमारा फर्ज है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम उन तकाजों को भी पूरा करें। अल्लाह की नियमतों को याद करने और ज़बान से जिक्र करने के लिए कुरान करीम में हमें हिदायत दी गई है कि हम अल्लाह की नियमतों को याद करें और अपनी ज़बान से उसका इजहार करें, अल्लाह की तारीफ करें, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला से कहें अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे फलां फलां नियमतों से नवाजा है,
उसके लिए अल्लाह ताला ने खुद हमें हिदायत दी है, तरीका बतलाया है। ज्यादा बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी बातें करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक जुमला कह दो, अल्लाह तुम्हारे जज्बात को समझेंगे। अल्लाह ने फरमाया जब भी अल्लाह की नियमतें याद आए, बल्कि अल्लाह की नियमतों को याद करो और फिर अपनी जबान से सिर्फ एक जुमला कहो, अल्हम्दुलिल्लाह। बस यही है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपनी सेहत देखें, अल्लाह से कहें अल्हम्दुलिल्लाह। पानी पी रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सोकर उठ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। कपड़े पहन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सवारी पर सवार हो रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। सवारी से उतर गए, अल्हम्दुलिल्लाह। खाना खा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। सोकर उठ गए, अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी अल्लाह की हर नियमत पर बस अल्लाह, अपनी नियमतों के हासिल होने पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह के शुक्र अदा करने का एक तरीका अल्हम्दुलिल्लाह। गुज़िश्ता जुमा मैंने कहा हमारे हर काम में बिस्मिल्लाह की जरूरत है। आप इस जुमा याद रखें कि हम हर काम में हर नियमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह से कहें अल्लाह तेरा शुक्र है। उसके लिए सबसे बेहतरीन जुमला अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा फजीलत वाला जुमला है, बड़ा अजर और सवाब वाला जुमला है। अल्लाह को यह जुमला बहुत पसंद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह को वो बंदा बहुत पसंद है, अल्लाह को वो बंदा बहुत पसंद है जब वो खाता है अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, जब वो पीता है अल्हम्दुलिल्लाह कहता है। बस अल्हम्दुलिल्लाह अंबियाए किराम की ये सुन्नत रही है। अंबियाए किराम हर छोटी बड़ी नियमत पर अल्लाह का उन्होंने शुक्र अदा किया। हजरते बल्कि फरिश्तों के बारे में कुरान ने कहा फरिश्ते सिर्फ इबादत में मसरूफ रहते हैं, उन इबादतों में उनका सबसे ज्यादा काम हम्द करना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربه। अल्लाह के अर्श को थामे हुए फरिश्तों का बुनियादी काम यही है कि वो सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कहते। अंबिया किराम अल्लाह ताला ने हर नबी को नियमतों से सरफराज फरमाया। अंबिया किराम जब भी अल्लाह की नियमतों को याद करते सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते। दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दुनियावी नियमतों से सरफराज फरमाया था, उनको अल्लाह ने अच्छी आवाज से नवाजा था, लोहा उनके लिए नरम कर दिया था, लोहा उनके लिए नरम कर दिया था, अल्लाह ने इल्म हिकमत से नवाजा था। सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में तो मैंने बार बार कहा है अल्लाह ने कितनी नियमतों से उन्हें सरफराज किया था। उन्हीं बाप और बेटे के सिलसिले में अल्लाह ताला ने फरमाया وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا। कुरान ने कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम और दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह की नियमतों को याद करते, अल्लाह ने कहा हमने उनको इल्म दिया, हिकमत दी, दुनिया और दौलत की दीन और दुनिया की दौलतों से सरफराज किया, तो उनकी जबान से क्या निकला, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तेरा शुक्र है, हम सब आपका शुक्र अदा करते हैं कि आपने और लोगों से बेहतर चीजों से हमें नवाजा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम जिंदगी भर कौम के जुल्म इस्तिबदाद का शिकार थे, गालियां सुनते थे, परेशानियों का शिकार थे। एक दिन अल्लाह ने तूफान नूह के जरिए जब उन सबको हलाक कर दिया तो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जबान से जो पहला जुमला निकला वो यही था, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज्जाना मिनल कौमिल ज़ालिमीन। अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने जालिम कौम से मुझे नजात अता फरमाई। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी की हर हर नियमत पर, छोटी बड़ी हर नियमत पर अल्लाह को याद करने और अल्हम्दुलिल्लाह कहने के सिलसिले में बार बार ये कहा है। आप देखिए, दुआएं देखिए, आप
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो दुआएं सिखलाई हैं उन दुआओं में सबसे ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल है। रिज़्क अल्लाह की नेमत है, दो वक्त की रोशी मुयस्सर होना हमारे लिए सबसे बड़ी नेमत है, इसलिए कि हमारी जिंदगी का दारोमदार, हमारी सेहत का दारोमदार, हमारी चुस्ती और चालाकी का दारोमदार, हमारी नशात और चुस्ती इसी रिस्क पर मौकूफ है। अगर हमें दो वक्त की रोटी मुयस्सर हो गई तो फिर हमारी जिंदगी बाकी रहेगी, हमारी सांस चलती रहेगी, हमारी सेहत बाकी रहेगी और हम दुनिया में कुछ काम करने के लायक रहेंगे। अल्लाह ने फरमाया, खाना अच्छा हो या जैसा भी हो, दस्तरखान पर बैठे तुमने खा लिया, दस्तरखान से उठने से पहले तुम्हारी जबान से एक जुमला निकलना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अतअमना वसक़ाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन। अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें खिलाया, तूने हमें पिलाया, अल्लाह तूने तेरा शुक्र है, तेरा ताबेदार और फरमाबरदार हमें बनाया। नींद बहुत बड़ी नेमत है, इस नेमत के बारे में उनसे पूछिए जिनको नींद नहीं आती। बिस्तर भी नरम है, घर भी आरामदेह है, तिजोरियों में पैसे भरे पड़े हैं, बैंक बैलेंस भी बहुत है, सब कुछ है, आराम है, एयर कंडीशन है, घर बड़ा है, रात में करवटें बदल रही हैं, नींद नहीं आ रही। नींद तो उनसे पूछिए जिनको नींद नहीं आती, अल्लाह से नींद की तौफीक तलब करो, आराम की। रात बनाया अल्लाह ने नींद के लिए है, और जब इंसान सोकर उठे, नींद आ गई, नींद थोड़ी देर भी आ गई, उठने के बाद सबसे पहले अल्लाह से कहें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अहयाना बादमा मातना व इलैहिन नुशूर। नींद के आने पर भी शुक्रिया, नींद से जागने पर भी शुक्रिया। नींद का आना भी नेमत है और नींद से जागना भी एक बहुत बड़ी अल्लाह की तरफ से ढील है, वरना अल्लाह ने यही कहा कि ये नींद मौत के मानिंद है। हो सकता है अल्लाह तुम्हें इसी नींद को अबदी नींद सुला देता, तुम्हें उठाया तो इसका मतलब है जिंदगी दोबारा तुम्हें दी है। दोबारा जागने पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, नींद के आने पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। मामूली छींक, छींक जब आती है डॉक्टरों से पूछे, छींक के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या हिदायत दी? छींक इंसान के अंदर नशात पैदा करती है। जब छींक आती है, छींक पूरी आ गई, ये खुद हमारी सेहत, हमारी नशात और हमारी चुस्ती की दलील है। अल्लाह ने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छींक आ गई, छींक के फौरन बाद तुम्हें अल्हम्दुलिल्लाह कहना, छींक के फौरन बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहो। कितने लोग हैं जो छींक के बाद हाथ से नाक पोंछ लिया, आह करके खामोश हो गए। आपका काम अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। छींक पूरी आना अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है, आपके छींक आने के फौरन बाद आपको अल्हम्दुलिल्लाह कहना। जितनी नियमतें हैं सब नियमतों के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करने की जरूरत है। कपड़ा पड़ा अल्लाह की बहुत बड़ी नियमत है, उन लोगों से उसकी कदर पूछिए जिनके जिस्म को ढांकने के लिए कपड़े नहीं है, या उन लोगों से पूछिए जिनको एक मरतबा कपड़े बनाने में कितनी तकलीफ पहुंचती है। वो कपड़े हम दिन में, दिनों में, हफ्तों में कितनी मरतबा बदलते हैं, कैसे कैसे जेब व जीनत के कपड़े, सर्दी का अलग कपड़ा, गर्मी का अलग, बहार का अलग। अल्लाह ने फरमाया, जब भी कपड़ा पहनो अल्लाह से दुआ करो और अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे कपड़ा पहनाया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरती वातजम्मलु बिही फी हयाती। अल्लाह तेरा शुक्र है
कि तूने मुझे ऐसा कपड़ा इनायत फरमाया जिससे मैं अपने जिस्म को ढांप सकता हूँ और अपने इसी जिस्म को जेबो जीनत से आरास्ता कर सकता हूँ। कितने लोग हैं जो कपड़े पहनकर बन ठन कर चलते हैं, कितने लोग हैं जिनके बदनों पर अच्छे कपड़े सजते हैं, और कितने लोग हैं जिनको अपने कपड़ों अपने बदन पर अच्छे कपड़े पहनने के बाद वो खूबसूरत लगते हैं। जब वो खूबसूरत लगे, जब वो अच्छे लगे, जब उनका जिस्म अपनी उस उनकी बुराइयों से ढक जाए, उनके ऐबों से छुप जाए, तो अल्लाह से कहें, अल्लाह मेरे बदन में कितने ऐब हैं जो ये कपड़ा छुपा रहा है, अल्लाह मेरे इस कपड़े पहनने की वजह से मैं कितना खूबसूरत लग रहा हूं, अल्लाह तेरा शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कसानी मा उवारी बिही औरत। नमाज, दूसरे नेक आमाल अल्लाह की तरफ से तौफीक है, अल्लाह की तरफ से मेहरबानी है। हमने नेक अमल किया, नेक अमल के फौरन बाद अल्लाह से कहें, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे नेक अमल की तौफीक अता फरमाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में जब भी कोई अच्छा काम होता और इख्तिताम पज़ीर होता, आपकी जबान से एक जुमला निकलता, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही ततिम्मुस्सालिहात। अल्लाह तेरा शुक्र है कि मेरी जिंदगी में ये नेक अमल पूरा हुआ। अल्लाह तेरा शुक्र है, हमने नमाज पढ़ी, हमने रोजे रखे, हमने सदका दिया, हमने खैरात दिया, अल्लाह से अल्लाह की तारीफ करे, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सदके की तौफीक मिली, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नमाज की तौफीक मिली। नमाज हम पढ़ते हैं, नमाज के बाद बहुत सारी दुआएं हैं, बहुत सारी तस्बीहात हैं, उनमें से एक तस्बीह तस्बीह फातिमा भी है। उसमें क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, 33 और 34 मरतबा। उसमें एक अल्हम्दुलिल्लाह भी है, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे नमाज की तौफीक अता फरमाई, नेक अमल की तौफीक अता फरमाई। हमी दुनिया में अगर हमने आदत बना ली, इसकी वजह से, इसकी बरकत से अल्लाह ताला हमें आखिरत में नजात भी अता फरमाएंगे, और यही जुमला वहां जाकर कहने की भी तौफीक मिलेगी। मोमिनीन के सिलसिले में अल्लाह ताला ने फरमाया, जब मोमिनीन आखिरत के गम में निढाल होंगे, वहां फिक्र में होंगे हमारा क्या होगा, जब अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को और मोमिनीन बंदों को अल्लाह जन्नत देने का फैसला फरमाएंगे और मोमिनीन को खुशखबरी सुनाएंगे कि अल्लाह ने तुम्हें नजात दे दी है, जैसे ही खुशखबरी सुनेंगे उनके जबान से पहला जुमला यही निकलेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न, अल्लाह तेरा शुक्र है आज के इस गम वाले दिन में, आज के इस फिक्र वाले दिन में, आज के इस मुश्किल तरीन दौर में, आज के इस वक्त जबकि हमें हमारे नजात की फिक्र थी, तेरी तरफ से खुशखबरी मिली कि हमें अल्लाह ने नजात दे दी है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नल हज़न, तेरा शुक्र है अल्लाह तूने हमसे गम को दूर कर दिया, हमसे तकलीफ को दूर फरमा दी। और यही लोग जब जन्नत में दाखिल होंगे, जन्नत को पहुंचने के बाद सबसे पहले जो जुमला कहेंगे वो यही कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अल्लाह तेरा शुक्र है कि हम यहाँ जन्नत पहुंच गए, अल्लाह हमारी ताकत नहीं थी, हमारी हैसियत नहीं थी, हमारी वकात नहीं थी, हम यहाँ नहीं पहुंच सकते थे सिवाय इसके कि तू हमें यहाँ पहुंचाता। अल्लाह तेरी मेहरबानी से, तेरी हमदर्दी से, तेरी नुसरत से, तेरे फजल और करम की वजह से अल्लाह आज हम यहाँ पहुंचे हैं। वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, अगर आप हमें यहाँ ना पहुंचाते हम नहीं पहुंच सकते थे, इसलिए अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। जब भी किसी मुसीबत से निकले, जब भी कोई नेमत मिले, जब भी कोई अच्छी चीज इस्तेमाल करें, जब भी कोई अच्छा मामला पेश आए, अल्हम्दुलिल्लाह जरूर कहें। जरूरी नहीं कि आप बड़े दस्तरखान पर बैठे हों, पेट भर कर खाए हों,
फिर उठने से पहले कहें अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं, सूखी रोटी खाएं, दो घूंट पानी पिएं, अल्हम्दुलिल्लाह जरा। मौजूदा जमाना ये कहता है खड़े होकर पियो, बाएं हाथ से पियो, गालियां देते पियो, किसी से बातचीत करते पियो, नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक घूंट पानी पीने से पहले भी दाएं हाथ से पियो, बैठ कर पियो, उससे पहले बिस्मिल्लाह कहो और फिर तीन सांस में पियो। सुभान अल्लाह, एक घूंट पानी पर इतने आदाब बतलाए गए और फिर उसके बाद आपकी जबान से जुमला निकले अल्हम्दुलिल्लाह। आपका एक घूंट इंशाअल्लाह बरकतें नसीब करेगा। हमारे एक अल्हम्दुलिल्लाह कहने से हमारे जो तराजू है जन्नत में जाने के लिए वो भर जाएगा। हमारा एक अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जिस दिन हिसाब करेंगे उस दिन हमारा एक अल्हम्दुलिल्लाह तराजू से भर जाएगा। आप जानते हैं ये एक अल्हम्दुलिल्लाह किस कदर फजीलत रखता है, किसकी कितनी इसकी फजीलतें और बरकतें हैं। एक सहाबी नमाज में थे, छींक आ गई, नमाज ही में उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया और साथ में अल्हम्दुलिल्लाह के साथ बड़ी तारीफ भी की, अल्हम्दुलिल्लाह हमदन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फीही मुबारकन अलैही लिमा युहिब्बु व यर्दा। दुआ पढ़ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद पूछा किसने छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कही। सहाबी उठे, उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह मैंने कहा। छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे उस अल्हम्दुलिल्लाह कहने पर फरिश्ते लपक रहे थे अज्र और सवाब लिखने के लिए। सुभान अल्लाह, एक अल्हम्दुलिल्लाह किस कदर अज्र, किस कदर अल्लाह के पास मकाम को बुलंद करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सिर्फ नियमतों पर ही नहीं बल्कि किसी को मुश्किल में देखकर आप अल्हम्दुलिल्लाह कहो। कोई बीमार है, कोई आपसे ज्यादा परेशान हाल है, आप उसे देखकर अपने आप पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे बीमारी, इसका मतलब ये नहीं कि उस पर हमें खुश होना है, नहीं, उसे दुआ देना है अल्लाह आपको सेहत दे, अल्लाह आपको तंदुरुस्ती दे, अल्लाह आपके लिए खैर का मामला करे, उसके सेहत और आफियत के लिए दुआएं करें। मगर साथ में हम कहें अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिन मुब्तलाक, अल्लाह तुझे जिस मुसीबत में मुब्तला किया है अल्लाह तेरा शुक्र है कि अल्लाह तूने मुझे उस मुसीबत से नजात दिया है। फ़ज़्ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़ज़ीला, बहुत सारे लोगों में से अल्लाह तूने मुझे सेहत दी, तंदुरुस्ती दी, खुशहाली अता फरमाई, आसानियां मुयस्सर फरमाई, मुझे खुशी और खुशहाली अता फरमाई, अल्लाह का शुक्र अदा करें। हदीस में आता है उसे दुआएं देने और हमारे अल्लाह का शुक्र अदा करने की वजह से अल्लाह की जात से उम्मीद है अल्लाह उस मुश्किल से आपको नजात दे। जो आदमी जिस मुसीबत में है उस मुसीबत से अल्लाह आपको नजात अता फरमाए। मुसीबतों के वक्त, परेशानियों के वक्त अल्हम्दुलिल्लाह का कहना मुसीबतों से दूर करने के मुतरादिफ है। जानते हैं हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्त जिगर थी, आप बहुत चाहते थे उनको, बहुत ज्यादा चाहते थे, जिस्म का टुकड़ा इरशाद फरमाया, क्या मोहब्बत थी। आप अलैहिस्सलाम सफर से तशरीफ लाते सबसे पहले फातिमा के पास जाते, बड़ी बड़ी लाडिली बेटी थी, बड़ी लाडिली बेटी थी, उनकी तकलीफ मामूली तकलीफ गवारा नहीं करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
कभी कभी घर तशरीफ लाती आप उठकर खड़े हो जाते थे, बाहें फैला लेते थे, हाथ बढ़ाकर मुलाकात करते थे, बड़ा चाहते थे। एक मरतबा उसी फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह घर में तकलीफ है, घर में काम ज्यादा है। क्या काम? शौहर की खिदमत है, घर के कामकाज है, घर में इतने काम है, अकेली नहीं कर सकते। मैंने सुना है कहीं से नौकर गुलाम आए हुए हैं, बांदी आई हुई, आप लोगों में तकसीम कर रहे हैं, एक लौंडी पीछे भी दे घर में काम करेगी, मेरे काम में सहूलत होगी, मेरे काम में आसानियां होंगी। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं नहीं दे सकता, इसलिए कि तुमसे ज्यादा जरूरतें दूसरी जगहों पर हैं। अलबत्ता इस मुश्किल से, इस तकलीफ से नजात देने के लिए, इस मुश्किल और तकलीफ को बर्दाश्त करने के लिए, इसे एंगेज करने के लिए तुम्हें कुछ वजीफा दे सकता हूं। आप जानते हैं क्या वजीफा दिया था? यही वजीफा दिया था, सुबहानअल्लाह 33 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह 33 मरतबा, अल्लाहु अकबर 34 मरतबा, ये पढ़ लो। और खास तौर पर फरमाया, रात को सोने से पहले पढ़ो, इसलिए कि दिन भर के कामों में तुम्हारे बदन का दर्द, तुम्हारे बदन की तकलीफ, तुम्हारे तकलीफें जाहिर नहीं होंगी। आदमी थक हार कर जब बिस्तर पर जाता है, उसके पैरों में दर्द, उसकी थकान, उसकी मुश्किल जाहिर होती है और नींद का आना मुश्किल लगता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तीन तस्बीहात पढ़कर सो जाओ, अल्लाह का नाम लेकर, सबसे बड़ी नियमत यह है कि आराम की नींद तुम्हें आएगा। सुभान अल्लाह, वो एक सुभान अल्लाह, वो एक अल्हम्दुलिल्लाह, वो एक अल्लाहु अकबर दिन भर की थकान दूर करेगा, घर के कामकाज की तकलीफ को दूर करेगा, या कम से कम घर के काम करने की वजह से वो जो मुश्किलात पेश आती हैं वो भी खत्म होंगी इंशाअल्लाह। नुस्खे छोटे लगते हैं मगर इसके फजाइल बहुत हैं, इसकी बरकतें बहुत हैं। बस हमारी जिंदगी में ये अल्फाज कम हो गए। आप किसी से पूछिए कैसी है सेहत, कहेंगे हैं अल्लाह जैसे रखा वैसे हैं, क्या करना, जिंदगी चल रही है चलने दो। अल्लाहु अकबर, एक जुमला आप कह देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्या अल्लाह की जात से उम्मीद नहीं है अल्लाह बड़ी से बड़ी बीमारी दूर कर देंगे? कर्जदार हैं, मुश्किल में हूं, कहां मेरा कर्ज अदा? आप अपनी तकलीफ के बजाय अल्हम्दुलिल्लाह कहें, इंशाअल्लाह आपके उस एक जुमले की वजह से अल्लाह इतने खुश होंगे, इतने खुश होंगे कि आपके हर मुसीबत और हर तकलीफ दूर होगी। अय्यूब अलैहि सलातु वस्सलाम जिंदगी में एक बड़ा हिस्सा बीमारी में गुजारा, मगर आप की जबान से सिर्फ एक जुमला निकलता था, रब्बी इन्नी मस्सनी अज़्ज़ुर, अल्लाह बस तकलीफ हो रही है। फिर कहते, राम करने वाला तू है अल्लाह, तू राम करने वाला है, तू रहम कर दे, वो अंत अरहमुर रहीम। कभी शिकवा नहीं किया, कभी शिकायत नहीं की, सिर्फ अल्लाह की हम, सिर्फ अल्लाह की तारीफ, सिर्फ अल्लाह की तौसीफ, अल्लाह की किबरियाई और अल्लाह की बड़ाई। क्या हुआ? कुरान ने खुद नतीजा बयान फरमाया, फस्तजबना लहु फकशफना मा बिही मिन दुर, हमने उनकी दुआ कबूल की, फिर उनकी मुश्किल को दूर की, उनकी बीमारी दूर की, और सबसे बड़ी बात यह है जितनी नियमतें उनसे छीनी गई थी, ली गई थी, वो सारी नियमतें वापस की गई और अल्लाह ने पहले से ज्यादा खुशहाली उनको अता फरमाई। फस्तजबना लहु फकशफना मा बिही मिन दुर वआतैनाहु अहलहु वमिस्लहुम माहुम रहमतन मिन इंदिना, अल्लाह के रहम से
अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, अल्लाह की मेहरबानी से सब कुछ उन्हें आता हुआ। हम मामूली